नमस्कार दोस्तों, खबर आ रही है मध्य प्रदेश से। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट के पारसिया हॉस्पिटल में डॉक्टर प्रवीण सोनी ने बच्चों को कोल्ड्रिफ कफ सिरप प्रिस्क्राइब किया था, जो खांसी की दवा है। लेकिन उसमें जहरीला पदार्थ मिला हुआ था, जिसके कारण बच्चों की किडनी फेलियर के कारण 11 बच्चों की मौत हो गई है। अब खबर आ रही है कि पुलिस ने डॉक्टर प्रवीण सोनी को गिरफ्तार कर लिया है। साथ ही साथ उस दवा को बनाने वाले श्रीसान फार्मास्यूटिकल के ऊपर भी पुलिस अब कार्रवाई करेगी, जो तमिलनाडु में बेस्ड है। इन सब पर आपकी क्या राय है, कमेंट में जरूर बताइए।